नंबर 1, जापान एक ऐसी टेक्नोलॉजी बना रहा है जो घर को जमीन से ऊपर हवा में उठा देगी ताकि भूकंप आने पर घर को नुकसान ना हो। नंबर 2, दुनिया के सबसे पहले फोन की बैटरी इतनी वीक थी कि 10 घंटे चार्ज करने पर वह केवल 1 घंटा ही सर्विस देती थी। नंबर 3, एप्पल को पछाड़कर दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी बनी माइक्रोसॉफ्ट। नंबर 4, यूएई जल्द ही दुनिया की पहली अंडर वाटर ट्रेन की शुरुआत करने की तैयारी में है। इस ट्रेन को दुबई से मुंबई के बीच चलाया जाएगा। नंबर 5, ब्राजील में अब इंसान नहीं बल्कि रोबोट पेड़ लगाते हैं। ये हर घंटे 1800 पेड़ लगाकर जंगलों को फिर से जीवन दे रहे हैं। यही है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की सच्ची सेवा। ऐसे ही और मजेदार फैक्ट के लिए सब्सक्राइब करें।